तो आज मुझे जाना था अपने दोस्त के सुपर बाइक के शोरूम पर एक यूनिक सुपर बाइक देखने। सबसे पहले मुझे था HDFC बैंक में काम, बट वहाँ पर बहुत टाइम लग गया। उसके बाद मस्त तरीके से मैं निकल गया शोरूम के लिए। बीच रास्ते पर मुझे ध्यान आया मुझे तो अपनी लॉन्ग वीडियो के लिए करनी है मोटो ब्लॉगिंग, तो GoPro को किया प्रॉपर तरीके से सेट और फिर निकल गए आगे। तो दिल्ली के ट्रैफिक से जूझते हुए हम पहुंच गए शोरूम, जहां पर हमने देखा BMW के पुराने से लेके नए मॉडल तक और बहुत सारी बाइकें। तो अब बारी थी एक डिफरेंट बाइक की, जो कि शोरूम में बहुत डिफरेंट लग रही थी। आया मुड़ तेरा देसी कलाकार तेनू डीके